भगवान सुनता है, हम बच्चे उसके, सब सुनता है वो। सिर्फ सच्चे दिल से, श्रद्धा से उससे मांगना चाहिए। आज देखो मैंने मांगा, बहुत कुछ मांगा, मेरे औकात चटनी रोटी के उससे ज्यादा दिया है मेरे मालिक ने, खुश है मैं उसमें। सिर्फ खुशी होना चाहिए जिंदगी में, जो मिला वो मिला, खुश होना। हमारे नीचे के लोगों को देखो कितनी तकलीफ है, हमको जो मिला है उनको उतना भी नहीं मिलता है। तो जितना मिला उसमें खुश रहो ना, जिंदगी भर खुश रहोगे तुम लोग। मगर तुम बोलेंगे यार भगवान इतना ही दिया, तो फिर भगवान क्या बोलता है, बहुत चर्बी है तेरे में, ये भी लेता हूँ। हाँ,